समाजवादी पक्षा समाजवादी पार्टीच्या जिल्हा उपाध्यक्षपदी शेख आबेद पटेल यांची निवड झाल्याबद्दल उत्साहात जाहीर सत्कार करण्यात आला नांदेड समाजवादी पार्टीच्या महानगर जिल्हा उपाध्यक्षपदी शेख आबेद पटेल यांची निवड झाल्याबद्दल नांदेड शहरातील शासकीय विश्रामगृह येथे पक्षाचे कार्यकर्ते पदाधिकारी यांच्याकडून शेख आबेद पटेल यांचा उत्साहाच्या वातावरणात जाहीर सत्कार करण्यात आला अठराव्या लोकसभेमध्ये उत्तर प्रदेश प्रदेशमध्ये समाजवादी पार्टीला सदोतीस जागा मिळाल्यामुळे देशभरात समाजवादी पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचे मनोबल वाढले असून सर्वत्र पक्ष वाढीसाठी कार्यकर्त्यांकडून प्रयत्न केले जात आहेत महाराष्ट्रामध्ये समाजवादी पार्टीचे आमदार अबू आझमी हे प्रमुख असून त्यांच्या नेतृत्वाखाली राज्यातील संपूर्ण जिल्ह्यामध्ये समाजवादी पार्टी मजबूत करण्यासाठी प्रयत्न चालू असून नांदेड जिल्ह्यामध्येही समाजवादी पार्टी वाढवण्यासाठी शहरातील पदाधिकाऱ्यांकडून प्रयत्न केले जात आहेत नांदेड जिल्ह्यामध्ये समाजवादी पार्टीचे प्रदेश सचिव मजर अहमद कामगार सभेचे महाराष्ट्र प्रदेशाध्यक्ष ॲडव्होकेट विष्णू गोडबोले आणि जिल्हाध्यक्ष जावेद खान यांच्या मार्गदर्शनाखाली पक्षवाढीसाठी नियोजन लावले जात आहे पदाधिकाऱ्यांच्या नियुक्त्या करण्यात जोरात चालू आहेत त्याचप्रमाणे सव्वीस जून रोजी शासकीय विश्रमगृह येथे शहर महानगर जिल्हा उपाध्यक्षपदी शेख आबेद पटेल यांची निवड करून त्यांचा जाहीर सत्कार करण्यात आला मझर अहमद सचिव महाराष्ट्र प्रदेश जावेद खान जिल्हा महानगर उपाध्यक्ष विष्णू गोडबले कामगार सभेचे प्रदेशाध्यक्ष नांदेड जिल्हा प्रवक्ता अनिस खान व अजर अहमद साब सूर्यकांत वानी शेख सलीम श्रीपत रायपतवार शेख आदिल हुसेन आदी कार्यकर्ते उपस्थित होते यावेळी मोठ्या संख्येमध्ये शहरातील युवकांनी समाजवादी पक्षात प्रवेश केला त्यानंतर समाजवादी पार्टीचे प्रदेश सचिव मजर अहमद कामगार सभेचे महाराष्ट्र प्रदेश सचिव मज त्याचबरोबर कामगार सभेचे महाराष्ट्र प्रदेशाध्यक्ष विष्णू गोडबले यांनी पदाधिकाऱ्यांना मार्गदर्शन के केले या कार्यक्रमाचं सूत्रसंचालन अनिज खान यांनी केलं आबेद पटेल यानी सर्वांच आभार मानले लिए हम बहुत खुशी का इजहार करते हैं कि समाजवादी पार्टी में आबिद पटेल साहब के जैसे लोग यहाँ पे जुड़े हैं टीम और ये सब मिलकर आने वाले विधानसभा महानगर पालिका में मुझे उम्मीद है कि महानगर पालिका जितनी आने वाले इलेक्शन है ये इलेक्शन में समाजवादी पार्टी एड़ी चोटी के जोर लगाने वाली है हम पूरी ताकत से काम करने वाले है और हर वार्ड जिला परिषद जो भी इलेक्शन यहाँ से आने वाले है उसमें आबिद पटेल का परफॉर्मेंस इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा मैं एडवोकेट विष्णु बोडोले महाराष्ट्र प्रदेश समाजवादी पार्टी कामगार सभा का अध्यक्ष हूँ और इस समय हमारे पटेल साहब का उपाध्यक्ष के रूप में चयन हुआ है वो पूरे नामदेड़ शहर और नांदेड़ महानगर पालिका के अंदर अलग ढंग से काम करने की उम्मीद उन्होंने यहाँ पर जताई है और मैं भी उम्मीद करता हूँ कि हमारे नांदेड़ शहर के हद तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का यहाँ पर चयन किया जाएगा और समाजवादी पार्टी में काम करने के लिए लोगों को कन्वेंस करके समाजवादी में बुलाया जाएगा हमारे नेता आदरणीय अबू अजमी साहब और राष्ट्रीय नेता अखिलेश जी यादव साहब के सपनों को पूरा करने के लिए और राष्ट्रीय एकात्मता सर्वधर्म समभाव समता संविधान का जो और इस देश में हो रहा है इसलिए संविधान की कुछ बातें हैं सर्वधर्म समभाव की वो भाषाओं का भी लोगों को बताना है और सबको इस समाजवादी पार्टी के जो नियम जो कानून के हिसाब से हमारी समाजवादी किस ढंग से सब समाज सब जाति पार्टी को लेकर के चलती हैं इस बात का लोगों को जिक्र करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा हमारे हर वर्ड में लो, हमारे लोग हमारे नए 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 जितने भी भाई लोग आ रहे हैं वो काम करेंगे और सबसे ज़्यादा मैं तहदी से बात यह करना चाहता हूँ कि हमारे जावेद भाई जो हैं उन्होंने तकरीबन तीन चार महीने से इतनी मेहनत ली है कि नामदेड़ में अच्छे से अच्छे लोग लेने के लिए वो कोशिश कर रहे हैं आप सभी लोग आए अच्छे से अच्छे काम करेंगे यही मैं उम्मीद करता हूं और नांदेड़ शहर के हद तक ही नहीं बल्कि पूरे नांदेड़ के तालुके में और जिले के अंदर जितने भी गांव गांव है जिला परिषद का है पंचायत समिति है और विधानसभा का जो भी निर्णय आएगा हमारे ऊपर से जो वो आदमी शाम जो भी हमें निर्णय देंगे उसके हिसाब से हम काम करने के लिए तैयार हैं और पार्टी को बढ़ाने के लिए मैं और हम हमारे हम, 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 सभी लोग तहे दिल से काम करेंगे हमारे जावेद भाई और नए उपाध्यक्ष बने उनका भी मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ धन्यवाद जय हिंद जय माक्ष